चलो मैं आपको आज एक मिस्टीरियस फेनोमेना के बारे में बताता हूँ और ये फेनोमेना का नाम है टाओस हम। ये बात कर रहा हूँ मैं मैक्सिको में बसी एक छोटे से टाउन की, जहां पर कुछ लोगों ने एक ऐसे साउंड के सुनने की बात की है जो केवल कुछ ही लोगों को सुनाई देती है। और ये एक ऐसा हमिंग नॉइज है जो मतलब लोगों को इरिटेट कर देती है। मिस्टीरियस बात है कि ये केवल 2 से 5% लोगों को ही सुनाई देती है। मतलब इस साउंड की जो फ्रीक्वेंसी है वो इतना लो है या फिर कुछ सिलेक्टिव लोगों को ही सुनाई देता है। साइंटिस्ट आज तक इस फेनोमेना को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे कि ये जो साउंड आ रहा है इसका सोर्स है कहां पर, ये आ कहां से रहा है। इन लोगों ने कुछ एनालिसिस किया है, उनको लगता है कि ये शायद कोई रेडियो फ्रीक्वेंसी के कारण हो रहा होगा, कोई मशीन है या फिर ये कोई एक नेचुरल फेनोमेना है। और देख लो ये जो फेनोमेना है ये 90s से चली आ रही है, मतलब 25 साल हो गए, आज तक साइंटिस्ट ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए ये साउंड जो है ये आ कहां से रहा है, इसका सोर्स क्या है और ये ऐसा क्यों हो रहा है कि कुछ ही लोगों को सुनाई दे रहा है। वेल आपको क्या लगता है ये जो हमिंग नॉइज लोगों को सुनाई दे रहा है इसके पीछे का रहस्य है क्या? आप कमेंट करके बताइए।